السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. محترم علماء کرام، معزز حاضرین مجلس، اسلامی بھائیوں، بزرگوں، نوجوانوں، عزیز بچوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، 17 ستمبر 2023 مطابق 1 ربیع الاول 1445 ہجری بروز اتوار، ممبئی کی اس تاریخی جامع مسجد اہل حدیث مومن پورا بائی کلا میں اپنی نوعیت کی ایک منفرد اور انوکھی کانفرنس اسلام کا عائلی نظام کے نام سے منعقد ہو رہی ہے. سب سے پہلے میں اپنی طرف سے اور آئی آئی سی کے ذمہ داران، جملہ اسٹاف، علماء اور جامع مسجد اہل حدیث مومن پورا بائی کلا کی طرف سے آپ تمام حاضرین، سامعین، سامعات اور تمام حاضرین و حاضرات کا استقبال کرتا ہوں. آپ جانتے ہیں کہ یہ موضوع کس قدر اہمیت کا حامل ہے، اسلام کا عائلی نظام. اس موضوع کے تعلق سے مختلف باتیں آپ کے سامنے پیش کی جائیں گی مختلف علماء کرام کی زبانی، لیکن سب سے پہلی بات جو اس موضوع کے حوالے سے ہونی چاہیے وہ یہ کہ خاندان کی اہمیت کیا ہے اور خاندانی نظام کی کس قدر اہمیت ہے اسلام کے اندر، اور کس قدر شاندار طریقے سے مذہب اسلام نے خاندانی نظام اور سسٹم کو بنایا ہے. اللہ رب العالمین نے سب سے پہلے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کیا اور پھر ان کے ذریعے اللہ تعالی نے ان کی بیوی اور ان کا جوڑا حضرت حواء علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق کی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجہا. اے لوگو، اپنے اس رب کا تقوی اختیار کرو کہ جس رب نے تمہیں ایک انسان سے، ایک فرد سے پیدا کیا ہے، اور اسی فرد، اسی نفس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اس کا جوڑا بنایا. وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً. اور پھر اس مرد اور عورت کے جوڑے اور ملاپ سے اللہ تعالیٰ نے بہت سارے مرد اور عورتوں کو اس دنیا کے، اس کائنات کے اندر پھیلا دیا. یہ سب سے پہلے انسان حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام، اور اس کے بعد ان کا جوڑا اللہ تعالیٰ نے حضرت حواء علیہ الصلوۃ والسلام کی صورت میں پیدا کیا، اور پھر ان دونوں کے ملاپ سے اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر، کائنات کے اندر بہت سارے انسانوں کی تخلیق کی. کسی کو مرد بنایا اور اللہ تعالیٰ نے کسی کو عورت بنایا، اور اسی مرد اور اسی عورت کے ملاپ سے ایک خاندان کا وجود ہوتا ہے، ایک خاندان کی بنیاد پڑتی ہے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے قابیل اور حابیل کو آپ جانتے ہیں، اور یہ سلسلہ جب چل نکلا آگے حضرت نوح علیہ السلام، اور اس کے بعد پیغمبروں کا سلسلہ، پھر انسانوں کا سلسلہ، انسانوں کے ملاپ سے خاندان بنتا ہے. اور خاندان کا تعارف بڑا لمبا ہے، خاندان کا تعارف بڑا لمبا ہے. ایک خاندان کے اندر بہت سارے افراد ہو سکتے ہیں، لیکن بنیادی طور سے ایک مرد، ایک عورت اور اس کے بچے، یہ ایک خاندان کا حصہ ہوتے ہیں. اس کو تھوڑا پھیلا دیا جائے، اس میں ماں باپ آ جاتے ہیں، تھوڑا اور پھیلایا جائے، دادا دادی آ جاتے ہیں، تھوڑا اور پھیلایا جائے، بھائی بہن آ جاتے ہیں، تھوڑا اور پھیلایا جائے، چچا اور پھوپھی اور خالہ اور دیگر رشتہ دار آ جاتے ہیں. اور آپ دیکھیں مذہب اسلام کو، کہ مذہب اسلام نے خاندان کے ان تمام افراد کے لیے
हर एक के हुकूक मुकर्रर किए हैं। बाप हो उसका अलग हक बयान किया, माँ हो उसके अलग हुकूक बयान किए, बीवी हो उसके अलग हुकूक बयान किए, शौहर हो उसके अलग हुकूक बयान किए, बच्चे और औलाद हो, बेटा हो बेटी हो उनके अलग हुकूक बयान किए, दादा दादी हो उनके अलग हुकूक बयान किए, और ऐसे ही आप देखते चले जाएं। हर सूरत में मजहब इस्लाम ने खानदान के एक एक फर्द की रियायत की है और हर एक का ख्याल रखा है। और अल्लाह तबारक व तआला ने इसीलिए खानदान जिस चीज से आगे बढ़ता है निकाह के जरिए, उस निकाह की अहमियत भी बयान की। और अल्लाह तआला ने सूरतुर राज की एक आयत में बयान फरमाया, वलकद अरसलना रुसुलन मिन कब्लिका वजअलना लहुम अज़वाजन वदुर्रिया। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपसे पहले बहुत से पैगंबरों को भेजा, ये सारे पैगंबर, ये सारे अंबिया, ये सारे रसूल, ये सब के सब बीवी बच्चों वाले थे, उनका अपना एक खानदान था, उनकी अपनी एक फैमिली थी, और इस फैमिली के हुकूक अल्लाह ताला ने कहा कि हमने इस फैमिली के हुकूक को बयान कर दिया और उनको एक दूसरे का ख्याल रखने की तालीम दी। ऐसे ही मेरे भाई और बुजुर्गों, आप देखें ये खानदानी निजाम की अहमियत है। एक इंसान खानदानी निजाम का ख्याल रखे, हर एक अपने हुकूक का ख्याल रखे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस के अंदर बयान किया, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही। खानदान का एक एक फर्द जिम्मेदार है और हर जिम्मेदार से, हर फर्द से उसकी जिम्मेदारी से मुताल्लिक अल्लाह ताला कयामत के दिन सवाल करने वाला है। बीवी अपने शौहर के माल की जिम्मेदार है, अपने शौहर के घर की जिम्मेदार है, अपने शौहर से मुताल्लिक दीगर तमाम कामों की जिम्मेदार है, उसके बच्चों की जिम्मेदार है। और मर्द को अल्लाह ताला ने कहा वो कवाम है, उसकी जिम्मेदारी बड़ी बताई। वो अपनी बीवी का जिम्मेदार, वो अपने बच्चों का जिम्मेदार, वो अपने माँ बाप का जिम्मेदार। और अगर अगर भाई बहन गरीब हैं, माँ बाप का इंतकाल हो चुका है, का वो अपने भाई बहनों का भी जिम्मेदार है, और इन तमाम जिम्मेदारियों से मुताल्लिक उससे सवाल किया जाएगा। और अगर इंसान इस खानदानी निजाम का ख्याल रखे, इन कवानीन का ख्याल रखे, और आपस में तमाम लोग एक दूसरे के हुकूक को अदा करें, इससे मुआशरा मजबूत होता है, इससे सोसाइटी मजबूत होती है, इससे इलाका मजबूत होता है। लेकिन अगर एक खानदान के तमाम अफराद अपने हुकूक का ख्याल ना रखे, अपने आप को बड़ा समझे, मैं बड़ा, लोग मुझे पूछे, लोग मेरा काम करें, मेरे घर वाले मेरा काम करें, मेरे खानदान वाले मुझे पूछे और मैं किसी को ना पूछूं, मैं बड़ा मालदार हूं, मैं बड़ा आदमी हूं, सारे लोगों को चाहिए कि मुझे पूछे, मेरी खैरियत पूछे, चाहे मैं किसी को पूछूं या ना पूछूं। ऐसी सूरत में अगर आप अना का मसला बनाएंगे, अगर आप अनानियत का रास्ता इख्तियार करेंगे, अगर आप तकब्बुर और ताल्ली, फख्र, गुरूर और घमंड से काम लेंगे, खानदान का ताना बाना बिखर जाता है, खानदान का शिराजा मुंतशिर हो जाता है। और ऐसी सूरत में उसका असर बीवी पर होता है, उसका असर बच्चों पर होता है, उसका असर माँ बाप पर होता है, उसका असर खानदान के दीगर अफराद पर होता है। कहीं तलाक की नौबत आती है, कहीं खुला की नौबत आती है, कहीं और दीगर मसाइल जन्म लेते हैं। एक खानदान और उसके तमाम अफराद अपनी अपनी जिम्मेदारियां अगर अदा न करें तो इसकी वजह से खानदान के तमाम अफराद जो थोड़े दिनों तक एक साथ थे, अपनी जिम्मेदारियां अदा ना करने की वजह से ये पूरा इत्तेहाद और ये पूरा शिराजा मुंतशिर होकर रह जाता है, बिखर कर रह जाता है। मजहब इस्लाम ने इसीलिए खानदान जब बनाया तो खानदानी निजाम भी दिया, खानदानी सिस्टम भी दिया, इस्लामिक फैमिली लॉ बनाया गया कि हर एक की अपनी जिम्मेदारी है, हर एक अपने दायरे अपने सर्कल में रहते हुए अगर अपनी जिम्मेदारियां बखूबी अदा करे तो कोई मसला जन्म नहीं लेगा। और अगर कभी कोई मसला पैदा हो जाए, आपस में भाई हो इस्लाह कर लो, आपस में एक दूसरे के रिश्तेदार हो इस्लाह कर लो, आपस में एक दूसरे का खून हो इस्लाह कर लो, वस्सुल्ह खैर, इस्लाह का रास्ता ये बेहतर है। और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, मन अहब्ब अन युबसत लहू फी रिज़्क़िही व युनसअ लहू फी अथरिही
फलयसिल रहिमा, जो इस बात को पसंद करता है उसकी उम्र में बरकत दी जाए, उसकी रोजी में बरकत दी जाए, उसे चाहिए कि सिला रहमी करे, खानदान को जोड़कर रखे, रिश्तेदारों को जोड़कर रखे, खानदानी निजाम और उसका वकार बहाल करके रखे, बहैसियत फर्द समाज का, खानदान का एक हिस्सा होने के हैसियत से वो अपनी जिम्मेदारियां अदा करे। मेरे भाई और बुजुर्गों, अगर एक इंसान अपने खानदान में रहते हुए अपने खानदान को मुत्तहिद करके रखे तो खानदानी निजाम का इतना बड़ा फायदा होता है। शुएब अलैहिस्सलाम को आप जानते हैं, शुएब अलैहिस्सलाम की कौम मदियन शुएब अलैहिस्सलाम के खिलाफ थी, शुएब अलैहिस्सलाम की बात मानने से उन्होंने इनकार कर दिया, लेकिन साथ में क्या कहा जानते हैं, वलौला रहतुका लरजमना, शुएब सुन लो, अगर तुम्हारा खानदान ना होता तो हम तुम्हें पत्थर से मार मार कर हलाक कर देते। कौन दुश्मन है शुएब अलैहिस्सलाम की, लेकिन उनका कुछ बिगाड़ नहीं पा रही है, क्यों? इसलिए कि शुएब अलैहिस्सलाम के पास, उनके पीठ पीछे उनका अपना खानदान मजबूत खानदान था और कौम वालों को डर था, अगर शुएब को कुछ कहा तो इसके खानदान के लोग शुएब का इंतकाम हमसे लेंगे और ये हमसे लड़ाई के दर पे आ जाएंगे। ये शुएब अलैहिस्सलाम की बात थी, खानदान का फायदा है, खानदान से जुड़े रहने का फायदा है। और इससे बड़ी मिसाल ले ले, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस दुनिया के अंदर जितने खानदान हैं उन खानदानों में सबसे अजीम सबसे मुअज्जज खानदान से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक था। आप बनू हाशिम कबीले के एक फर्द थे, बनू हाशिम खानदान का एक हिस्सा थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत और तबलीग का रास्ता इख्तियार किया, अल्लाह की तरफ बुलाना शुरू किया, तौहीद की दावत देना शुरू किया, कौम के लोग आपके दुश्मन बन गए, मारा सताया परेशान किया, सहाबा पर जुल्म और सितम किया, लेकिन कभी भी डायरेक्ट प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म पर, आपकी जात पर आकर के हमला नहीं किया। कभी साहिर कह दिया, कभी काहिन कह दिया, कभी पागल कह दिया, कभी मोहम्मद के बजाय मुजम्मन कह दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन कभी भी उन्हें नबी की जात पर, नबी के जिस्म पर हमला करने की जसारत और हिम्मत नहीं हुई। और आप जानते हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब हिजरत का इरादा आपने किया तो मक्का वालों ने, कुफारे मक्का ने आपको कत्ल करने का प्लान बनाया, दारुन नदवा में बैठकर मीटिंग की और कहा हर खानदान का एक एक फर्द शामिल हो, सब मिलकर के एक बारगी मोहम्मद पर हमला कर दें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर हम सब मिलकर के मोहम्मद को कत्ल कर देंगे तो बनू हाशिम हमसे बदला लेने पर कादिर नहीं होंगे। जब तक अबू तालिब जिंदा थे लोगों ने हमला नहीं किया, अबू तालिब का इंतकाल हो गया, लोगों ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और ज्यादा सताना शुरू किया। सवाल यह है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर डायरेक्ट हमला करने की हिम्मत कुफारे मक्का को क्यों नहीं हो सकी? इसलिए कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे उनका मजबूत खानदान था, उनका मुअज्जज खानदान था, उनका बेहतरीन खानदान था। ये खानदान से जुड़े रहने का फायदा होता है। अगर आप अलग हैं, मशहूर मुहावरा है, कहा जाता है भेड़ या बकरी, बकरा अगर रेवड़ से अलग हो जाए तो उस पर भेड़िया हमला कर देता है, उसे खा लेता है, लेकिन अगर वो रेवड़ के साथ रहे तो भेड़िए को हमला करने की जसारत नहीं होती है। आप खानदान से जुड़ करके रहेंगे, आपका दुश्मन आप पर हमला करने से पहले कई बार सोचेगा, लेकिन अगर आप तन्हाई वाली जिंदगी इख्तियार कर रहे हैं, खानदान से आपको कोई मसला नहीं है, खानदान से आप जुड़ करके नहीं रह रहे हैं, तो ऐसी सूरत में कोई इधर से हमला करेगा, कोई इधर से हमला करेगा और कोई आपकी जिंदगी के साथ खिलवाड़ कर जाएगा। किस्सा मुख्तसर ये, खुलासा ये कि मेरे भाइयों, इस्लाम ने एक मुकम्मल निजाम दिया है खानदान के हवाले से। मैंने खानदान की अहमियत क्या है, खानदानी निजाम की अहमियत क्या है, एक खानदान में रहने का फायदा क्या होता है, चंद बातें मैंने आपके सामने रखने की कोशिश की। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, अल्लाह हम सभी को अपने खानदान वालों के साथ मिलकर रहने, सिला रहमी करने, रिश्तेदारी को जोड़ने और कतार रहमी से बचने के अल्लाह हम सभी को तौफीक अता फरमाए, कुरान और हदीस की रोशनी में जिंदगी गुजारने की तौफीक दे। जब तक अल्लाह दुनिया में जिंदा रखे, इस्लाम और ईमान पर जिंदा रखे, खात्मा हो तो खात्मा बिल खैर हो। वसल्लल्लाहु तआला अला नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
ऐसे ही फायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए जरिया नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।